तो क्या आपको भी बाइक में चलते वक्त कई बार ऐसे पीछे से अजीब सी नॉइस आती है, जैसे आपको लगता हो कि आपकी चेन में से या टायर में से आवाज आ रही है? उसके दो स्पेसिफिक रीजंस है और मैं आपको दिखाता हूँ। तो क्या है ना कि आप तो ज़्यादातर बाइक्स में क्या है, ओपन चेन सिस्टम आ गया, इस तरीके से आपकी चेन खुली रहती है। तो इसमें क्या होता है, कई बार डस्ट वगैरह लग जाती है, तो इसको टाइम टू टाइम आपको चेन को ल्यूब्रिकेंट और चेन को क्लीन और ल्यूब्रिकेंट करना पड़ता है। और इसके साथ एक और रीज़न है कि आपकी चेन में क्या है, 22 mm का प्ले होना चाहिए। देख रहे हो ये इतनी ढीली है, तो चेन अगर आपकी इस तरीके से ढीली रहेगी तो उससे भी क्या होता है कि चलते वक्त खटर खटर की आवाज़ आ सकती है। तो आपको क्या करना है, टाइम तो हर 500 किलोमीटर के इंटरवल में अपनी चेन को क्लीन और ल्यूब्रिकेंट करना है, और साथ ही साथ इसको जो है यहाँ से आपके जो चेन है इसको भी टाइट करवाना है, जिससे कि ये आपकी जो नॉइस वाला इशू है ये सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको भी जानना है कि अपनी बाइक को किस तरीके से चेन को लुब्रिकेंट और क्लीन किया जाए, तो आप हमारा अगला शॉट देख सकते हैं।